मेरे फोन को रिपेयरिंग शॉप वाले भी नहीं सुधार पा रहे। गाइस मेरा फोन खराब हो जाता है और ये लोग इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम बता रहे। कोई आईसी बता रहा, कोई डिस्प्ले और कोई तो बैटरी। और ये अंकल तो बोल रहे ये फोन बुढ़ा हो चुका है। मैंने अपने एरिया की सारी लोकल शॉप पे दिखा लिया पर किसी के बस की नहीं है इसे सुधारने का। सर्विस सेंटर वाले तो अलग ही हैं, जितने का मोबाइल नहीं है उससे ज्यादा तो रिपेयरिंग कॉस्ट ही बता रहे। इसे सही करवाना इसलिए जरूरी है क्योंकि मेरे इस फोन में इम्पोर्टेंट फोटोज हैं और मुझे उनकी सख्त जरूरत है। फिर ये एक्सपीरियंस आजा पास फोन जमा कर देता हूँ। अंकल बस मेरे फोन से माल मत निकाल लियो। क्या लगता है गाइस मेरा फोन सही हो पाएगा? बता दो गाइस कमेंट में, नहीं तो यार मैं डिस्प्रेशन में चला जाऊंगा।